गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि खैरियत से होंगे। तो चलें जी, आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। तो सबसे पहले तमाम दोस्तों को सुबह खैर और गुड मॉर्निंग। तो यार आज का मैं अभी अभी उठा हूँ, बिकॉज लाइट जो है वो चली गई, इस वजह से मैं उठा हूँ। लाइट गई इस वजह से भाई साहब मैं उठा हूँ। और अभी देखते हैं आज का व्लॉग कैसा होता है। उम्मीद करता हूँ कि मेरा कल वाला व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो यार आप लाइक कम कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा आप ही को होता है। क्योंकि मेरी जो भी आने वाली वीडियो होती है उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाती है। और अभी नाश्ता तो मैं करके बैठा हुआ हूँ, बिकॉज लाइट चली गई थी तो मैं उठा था और उठ के ही मैंने नाश्ता कर लिया था। और अभी देखते हैं क्या करें। फ़िलहाल तो मुझे भाई साहब मेरे ख्याल से बड़ी नींद आ रही है। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे मोबाइल का जो चार्जिंग केबल है ना, वो मेरे ख्याल से ख़राब हो गया है। सो अभी न्यू नहीं, मेरे पास अपना पुराने वाला चार्जिंग केबल पड़ा, वो सही से चार्ज करता है, अच्छे से चार्ज करता है। या मेरे ख्याल से अभी एडाप्टर में कोई मसला हो रहा है, लेकिन मुझे नहीं पता। अभी देखते हैं, हम वो चार्जिंग केबल भी लेने चलेंगे ज़्यादातर साथ में। लेकिन फ़िलहाल मतलब 1 घंटा या 2 घंटा नींद कर लेते हैं। नींद के बाद जो है बाहर चलेंगे कहीं घूमने, क्योंकि आज मौसम भी सही लगा पड़ा है। बारिश भी मेरे ख्याल से आज नहीं होगी। हाँ, ये मैं आपको बता दूं कि आज कराची में बारिश नहीं होगी। और हो भी सकती है, मैं भी अल्लाह के हाथ में सब कुछ, हो भी सकती है बारिश। नहीं, मुझे जितने मौसम का आसार लग रहे हैं ना, तो नहीं होगी। और यार कल से लाइट जो है ना यहाँ पे ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है कि मत पूछो। कि कल भी मेरे ख्याल से रात देर से आई थी लाइट। अभी देखते हैं, अभी तो गई है लाइट, देखते हैं आती है लाइट तो फिर देखते हैं। पहले तो इससे चार्जिंग केबल को सेट करने की कोशिश करेंगे। अगर ये सेट होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो फिर हम लोग बाहर चलेंगे और चार्जिंग केबल ले आएंगे। आपको पता होगा मेरी नीचे व्लॉग में मैंने जो चार्जिंग केबल लिया था वो ही मेरे पास अभी तक चल रहा है, क्योंकि मैंने मेहरापुर से मुझे बाबा ने लेके दिया था, वही अभी तक चल रहा है। तो आप जाके वो वीडियो भी नीचे देख सकते हैं कि मैंने 1 साल वारंटी वाला लिया था। तो अभी तक मेरे ख्याल से एडाप्टर में कोई मसला है, क्योंकि चार्जिंग केबल की अभी वारंटी बची हुई है। सो अभी देखते हैं क्या होता है आगे। तब तक के लिए आप मेरा ये व्लॉग देखते ही रहेगा। मैं जब तक के सो के उठता हूँ भाई साहब, सो के उठता हूँ। अभी फाइनली मैं नींद से उठ गया हूँ और नींद से उठते ही मैंने जो है दोपहर का खाना खा लिया था। दोपहर का नहीं, मेरे ख्याल से सुबह भाई वाले खा रहे थे, अभी 11 बजे हैं सुबह के। तो मैं भी इनके साथ ही बैठ के फिर से एक बार खाना खा लिया। और खाला वाली गई थी बाहर थोड़ा काम से, और फिर वो मेरे लिए स्ट्रिंग लाई थी। मेरे लिए नहीं, सबके लिए लाई थी, तो मैं अपना स्ट्रिंग पी लूँ। और उसके बाद जो है खाला को छोड़ने यहाँ शाह लतीफ़ से कोरंगी जाना है। अभी भाई को बोल रहे हैं सारे लोग कि अभी गाड़ी जाके स्टार्ट करके चेक करे कि भाई गाड़ी चल भी रही है या बारिशों की वजह से बिल्कुल भी ख़राब हो गई है। अभी भाई अभी तक बैठ के खाना खा के ये बिल्कुल ही भर रहा नहीं है इसका पेट। ये अभी तक बैठ के खाना खा रहा है। अभी सभी इसको मिन्नतें कर रहे हैं, पाँव पड़ रहे हैं, कोई हाथ बांध रहा है कि भाई चलो हमारे साथ। अभी ये देखें कब उठता है साहब, हमारा नवाब जो है, ये देखें कब उठता है। और ये जैसे ही उठेगा और फिर वैसे ही हम लोग चलेंगे। तब तक के लिए अभी देखते रहिए मेरा ब्लॉग। मैं जो है भाई तो रेडी हो चुके हैं, ये कपड़े चेंज कर रहे हैं। अभी मैं भी कपड़े चेंज करके फिर आपसे मिलता हूँ। मेरे ख्याल से शर्ट तो यही सही है, लेकिन अभी पैंट जो है मेरे ख्याल से ट्राउज़र ही वो जो ट्राउज़र मेरी ये वाली ट्राउज़र है ना, ये ट्राउज़र मेरे ख्याल से पहन लूँ तो अच्छा रहेगा। ये ब्लैक कपड़े पहन लें और मैं जो है ये ट्राउज़र पहन लेता हूँ। और फिर बस फाइनली गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अभी हम लोग चलते हैं नीचे, और नीचे चल के ही अभी चलते हैं कहाँ पे, सीधा कोरंगी।
तो अभी वहाँ पे चल के मिलते हैं, और तब तक के लिए आप सिनेमैटिक शॉट्स एंजॉय करें। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. आप लोग देख सकते हैं कि कितना ही कोई पानी यहाँ पर लगा हुआ है। इस साइड भी भाई साहब पानी है। यहाँ पर गटर भी मेरे ख्याल से कोई खुला हुआ होगा या क्या सिस्टम होगा मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे पानी जो है बिल्कुल ही जो है ना। यार अभी हम लोग फाइनली खाला को घर छोड़ दिया है, और अभी राजा भाई के पास हैं जिसने चाय बनाई है हमारे लिए, और ये हमारे भाई भी चाय पी लें। और चाय पीने के बाद इंशाल्लाह खाना भी खा लिया हम लोगों ने साथ में ही मिल के, लेकिन अभी खाना खा के वापस चलेंगे अपने घर। और देखते हैं, फ़िलहाल तो अब मामू ने कॉल किया कि भाई यहाँ से जल्दी निकलो क्योंकि बारिश वो जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पे बारिश चल रही है, तो इस वजह से भाई भी अभी चाय पी ले तो फटाफट से निकलते हैं घर की तरफ।
specific frequency. यार अभी हम लोग घर से जो है वो वापस जा ही रहे थे कि बारिश जो है इसने यहीं पे ही शुरू होगी। जैसे मामू ने सही बोला था कि भाई जल्दी जल्दी से निकलो अपने घर के लिए, क्योंकि बारिश हो रही है। तो यहाँ पे इतनी तेज़ तो नहीं हो रही, लेकिन बारिश हो रही है भाई साहब। मैं आपको ये बता दूं कि बारिश हो रही है। तो चलें फटाफट से घर चल के फिर आपसे बात करते हैं। यार अभी फाइनली मैं घर आते ही थका हुआ था और सो गया था। और अभी जो है अम्मी ने उठाया चाय के लिए, वहाँ से तो मैं चाय पी के आता, लेकिन फिर भी अम्मी ने नींद से उठा दिया है। और फिर अभी चाय पीने चलते हैं। अभी चाय पी के फिर आपसे मिलते हैं। तो चलें यार भाई साहब, आज का व्लॉग इतना ही। चाय पी के मैं आ गया हूँ। आज का व्लॉग मेरे ख्याल से इतना ही कोई होगा। अगर आगे कुछ हो तो मैं वो भी व्लॉग में एडिट कर दूँगा आगे से, जिससे पहले किया था। सो यार अभी चाय पी के तो आ गया हूँ, लेकिन मुझे अभी आ रही है ज़ोर की नींद। पहले ही मैं सो गया था और अभी भी ज़ोर की नींद आ रही है। वैसे मम्मा ना उठाती तो मैं बिल्कुल भी नहीं उठता नींद से, क्योंकि मुझे नींद इतनी प्यारी है। वैसे सबको ही प्यारी होगी, लेकिन मुझे कुछ अलग लेवल की ही प्यारी है। सो आज का व्लॉग इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर व्लॉग पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। और मेरा वीडियो पसंद आए तो यार अपने फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करें। और बेल आइकन को भी दबा दिया करें, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा आप ही को होता है। क्योंकि मेरी जो भी आने वाली वीडियो होती है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही तक आता है। तो इस वजह से बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया करें। चलेंगे, आप अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। तो यार अभी मैं व्लॉग एडिट कर ही रहा था कि अचानक से बारिश शुरू हो गई। और मैं उठा तो जैसे देखा कि यार ये चेक करें बारिश कैसे हो रही है और कितनी ज़ोर से हो रही है। ये चेक करें बारिश। ये अभी मैं व्लॉग एडिट करूँगा तो ये शॉर्ट भी डाल दूँगा, आगे से आप देख लेना।